मेरे मोहतरम भाइयों, चाहे 100 साल पुराना नज़ला या ज़ुकाम है, सिर्फ लंबा सजदा करो। सिर्फ ये जो हड्डी मैंने यहाँ बताई थी, अक्सर लोगों के नाक की हड्डी का मसला होता है। नाक की हड्डी जो है, जिसको नेज़ल पॉलिप्स कहते हैं, ये बढ़ जाती है। मेरे मोहतरम भाइयों, सर्जरी ना कराओ, सिर्फ लंबा सजदा करो, ये इसका बेहतरीन इलाज है। और 2 दवाइयाँ बनाओ, 2 दवाइयाँ बनाओ। बादाम भुने हुए चने, बादाम भुने हुए चने और 7 खजूर। 1 छटांग बादाम लो, और 1 छटांग भुने हुए चने लो, उसमें 10 से 12 बादाम लो, 6 से 7 खजूरें लो। ये पूरे दिन में ख़त्म करो। और दूसरे नंबर पे इसके लिए कावा बनाओ। 2 कप पानी लो, उसमें 1 इंच का टुकड़ा अदरक का, 3 इंच की 2 डंडियाँ दालचीनी की